दोस्तों क्या होता है कि जो एक बिल्ली होती है वो अपनी ज़िंदगी की 65% टाइम सोते हुए बिता देती है। फैक्ट नंबर 2 दोस्तों, तो आपको तो पता है कि दुबई गोल्ड सिटी के नाम से जाना जाता है, पर क्या आपको पता है कि दुबई के हर एक गोल्ड शॉप में कम से कम 10 टन का सोना मौजूद होता है। फैक्ट नंबर 3 दोस्तों, आपको ये फैक्ट सुन के शौक लगेगा और अजीब भी लगेगा, पर क्या आपको पता है कि केवल और केवल आधा लीटर कोल्ड ड्रिंक बनाने के लिए 36 लीटर वाटर यूज़ किया जाता है। फैक्ट नंबर 4 दोस्तों, क्या होता है कि पूरी की पूरी धरती में सबसे ज़्यादा मोटे लोग अमेरिका में पाए जाते हैं। फैक्ट नंबर 5 दोस्तों, क्या आपको पता है कि 1998 में आप ऑस्ट्रेलिया में अपने घर का बल्ब नहीं बदल सकते थे। उस वक्त अपना घर का बल्ब बदलना इलीगल माना जाता था।